दुनिया में लो बापू बाबू के नीचे रहना फोटो खिंचाना तेज है मैं बाहर नीचे कहूँगा तो फोटो मारे मारो बढ़िया ला आई भाई रोक ले कुड़ियों और हमारी फोटो कॉन्सलेशन दी है मैं वीडियो बना रही हूँ बड़ी आ रही है वो हम ही जाए मैं बाहर जो आई जी महाराज के सभी दर्शन करते हुए और पास में धुना किरण जी का खंड धुना